जी हाँ दोस्तों, आज हम कुछ ऐसे बेवड़ों से मिलाएंगे जिन्हें देखकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। तो भाइयों, आपके लिए एक और फनी क्लिप की वीडियो लेके आ चुके हैं। इस वीडियो में हम माँ के मगरमच्छ के साथ साथ पापा के परियों को भी दिखाने वाले हैं और ये वीडियो को पूरा देखिएगा। वादा करते हैं वीडियो देख आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। तो देर किस बात की, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में आप देख रहे हैं कि कुत्ता बहुत डरा हुआ है, सहमा हुआ भाग रहा है। वजह जान के आप हैरान हो जाएंगे। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? गाइज, नॉर्मली आपने इंसानों को शूज पहनते हुए देखा होगा, लेकिन आज मैं कुछ आपको ऐसा दिखाने वाला हूँ जिसको देख के आपके आंखों को विश्वास नहीं होगा। और आप खुद देख लीजिए कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। गाइज, आप सबने तो बहुत सारी हेयर स्टाइलें देखी होंगी, क्योंकि ये आजकल का सबसे पहला ट्रेंड है। लोग बहुत तरह की कटिंगें कटवाते हैं, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ ऐसे हेयर कटिंग आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। नो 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 नो। शाबाश बेटा। अब इस क्लिप को देखिए। ये बंदा अपने बंदी के साथ डेट पे आया था, लेकिन इस चूहे ने इसका सारा खेल बिगाड़ दिया। नो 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 नो। भाई, इस बंदे का तो एक ही रिएक्शन होगा। साले को बम से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए तो। गाइज, आप इस क्लिप में देख सकते हैं और ये बंदा दीपावली के माहौल में अपने पिछवाड़े से रॉकेट उड़ाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसकी वजह कुछ और ही हो जाता है। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। दोस्तों, क्या आपने ऐसे अतरंगी दिमाग लगाया है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। और वीडियो खत्म नहीं हुई है, लास्ट तक जरूर देखिएगा, अभी तो बहुत मजे बाकी हैं। और वीडियो देखने में मजा आ रहा है तो हमारे इस मेहनत को देखते हुए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। गाइस, जब इस क्लिप में देखिए किसी बात पे लड़की बहुत खुश हो जाती है, उसको हंसते हुए बिल्कुल ये याद नहीं रहता कि उसके सामने वाले दांत नहीं है और वह काफी शर्मा जाती है। लेकिन आगे कुछ हुआ यूं। नो नो नो। कौन है? कहाँ से आते हैं? गाइज, वो वाला गाना आपने तो सुना होगा, लेकिन मेरी काली काली कार डार्लिंग। लेकिन देरी क्यों, हमने ऑर्डर करके आपके लिए काली काली कार बनवाई है, आप खुद देखिए। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अब पेश है आपके लिए नए बेट की टेस्टिंग। आपको वीडियो में मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। नो नो नो। समझ रहे हो ना? शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। अब इस बंदर को देखिए और इस बंदर से मिलिए। इसके कारनामे देखकर आपकी हंसी रुकेगी नहीं। हगरी गैंग। मजा आया। अब इस बच्चे को देखिए। इसके कारनामे देखकर आपकी हंसी नहीं रुकेगी। दोस्तों, अगर आपने बाइक चलाई होगी तो स्टंट के बारे में जरूर सोचा होगा, लेकिन ये आपके लिए कितना घातक हो सकता है आप खुद देख लीजिए।
भाई आगे वाला टायर ऊपर कर ले पूरा। खत्म, बाय टाटा गुड बाय गया। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। अब आप भी देख लीजिए इनके गांव के तालाब का पानी कितना स्वच्छ है कि आप पी भी सकते हैं। हेलो दोस्तों, तो यार भाई ये है हमारे गांव का बांध और यहाँ का पानी इतना साफ है कि यहाँ के पानी को आप पी सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा कि हम लोगों को वीडियो बनाने में काफी मेहनत लगती है, तो इस मेहनत को देखते हुए हमारे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही फनी वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो चलिए मिलते हैं एक और नए मजेदार वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।